टाइटैनोबोआ दुनिया का सबसे बड़ा सांप था। ये इतने बड़े होते थे कि अगर इनके सामने डायनासोर भी आ जाए तो ये उसे भी निगल लेते थे। टाइटैनोबोआ आज से 60 मिलियन वर्ष पहले धरती पर पाए जाते थे। कुछ लोग ये भी दावा करते हैं कि ये सांप आज भी जंगलों में हो सकते हैं। इतने साल के बदलाव से हो सकता है इनका आकार छोटा हो गया हो, पर फिर भी ये काफी विशाल हो सकते हैं। ये सांप 4 फीट चौड़े और 50 फीट लंबे हुआ करते थे। इनका वजन 1500 किलो तक माना जाता है। ये ज्यादातर पानी वाले जीवों को खाते थे। साल 2009 में कोलंबिया में खुदाई के दौरान इसके शव पाए गए थे, जिसे देखकर आप भी जान पाओगे कि ये वाकई बहुत बड़े होते थे।